आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12 प्लस एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल से फ़ोन करते समय अगर आज आपके फ़ोन से आवाज़ नहीं आती है ना, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन में फाइल का ऐप है, इसे ओपन करना है। इस ऐप में आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अब अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप लिखा हुआ है ना, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अब अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपका कैच के समझ डेटा तुरंत ज़ीरो हो जाता है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मिट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण जो है फ़ोन पे बात करते समय फ़ोन से आवाज़ नहीं आती है। तो ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में आपको सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है। नीचे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। नीचे आपको ये ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। नीचे आपका पेज आता है, इसमें इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है। तो ये 2 काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए तरीके आपको यूज़ करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है?